नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल चाल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम Realme फ़ोन के बारे में बात करेंगे जो चार्ज नहीं हो रहा। इसमें कुछ चार्जिंग का इशू आ रहा है। एक तो इसकी चार्जिंग पिन पूरे तरीके से ये नहीं लग रही, देखो। दूसरा फ़ोन चार्ज भी नहीं हो रहा। चलिए दोस्तों, इसको खोल के देखते हैं इसमें चार्जिंग रिलेटेड क्या इशू है। इसको खोलने के लिए आप मोबाइल ओपनर का भी यूज़ कर सकते हैं, अपने नाखून का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसके हम नीचे वाले सारे नट खोलेंगे। ये सारे नट खुल चुके हैं दोस्तों। ट्वीजर से इसको हल्का सा एक किनारे से उठाकर आप इसको खोल लीजिए। अब हम इसके पत्ते निकालेंगे। पत्ते निकाल के इसको ट्वीजर से एक किनारे से उठाकर फर्स्ट टाइम ऐसे बाहर निकाल लेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसके जैक की पहले हम डस्ट निकाल के इसको चेक करके देखेंगे चलता कि नहीं चलता। अगर नहीं चला तो फिर हम इसका जैक चेंज करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। आप ऐसे एक ट्वीजर ले लें, बारीक वाला ट्वीजर, फिर इसके बीच में जहाँ जो इसके प्रिंट ना। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, इसमें काफ़ी ज़्यादा जो डस्ट है वो निकल रही है। जो थोड़ा पेट्रोल लेंगे दोस्तों और ब्रश से इसको बिल्कुल साफ करेंगे। देखिए दोस्तों, हमारा जैक साफ हो चुका अंदर से काफ़ी हद तक। अब इसको हम एक बार लगा के चेक करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो हमारी ट्रिक वर्क कर गई है, ये फ़ोन चार्ज होने लगा है। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और इस तरह के लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे।